हाय दोस्तों, मैंने मंगाई है फ्लिपकार्ट से शेविंग मशीन। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। दोस्तों ये है शेविंग मशीन, इसको साइड में रखते हैं। यह है मैनुअल गाइड्स, नोवा कंपनी की है मशीन और कुछ इस तरीके से अंदर है। दोस्तों ये है और ये है इसका बॉक्स। दोस्तों चलिए अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसको साइड में रखना होगा। देखिए दोस्तों, ये है मशीन नोवा कंपनी की। ये है नोवा कंपनी की मशीन। ये है इसकी बैटरी, 600 mAh की बैटरी है नोवा की, चार्जेबल है। ये नोवा कंपनी के इसका स्टार्टर, ऑफ ऑन ऑफ। इसको साइड में रखते हैं। ये इसका चार्जर केबल। ये दो हेयर कटिंग। इसका ब्रश है। ये तेल है।